अब आज आपको दिखाता हूँ मोटो जीपी चैंपियनशिप की टॉप 5 सक्सेसफुल बाइक्स जिन्होंने सबसे ज्यादा रेसेस विन करी हैं। नंबर 5 पर है डुकाटी GP21 जिसने अभी तक कुल 10 रेसेस को जीता है, वो भी सिर्फ और सिर्फ 2 सीजन्स में ही। खैर फोर्थ वन इज होंडा RC212V 24 रेसेस को जीतने के बाद बरकरार है चौथे स्थान पर। वेल नंबर 3 पर भी होंडा की बाइक है विच इज RC1211V। ये वाली होंडा की फर्स्ट 990cc की ग्रैंड प्रिक्स मोटरसाइकिल थी एंड इसने विन की टोटल 49 रेसेस। नंबर 2 पर भी होंडा की तरफ से RC213V, मतलब होंडा ने तो मजे ही बांध दिए। खैर RC213V ने किए थे 81 विन्स, बट गॉड ऑफ ऑल टाइम तो प्रथम स्थान वाली है ना यार, मीन्स यामाहा M1 जो कि मोटोजीपी की सबसे ज्यादा सक्सेसफुल बाइक है। अरे 118 बार जीती है मेरे भाई।